छोटी मछली की दोस्ती। एक खिड़की के पास फूली फूली बिल्ली आराम से बैठी थी। तभी उसकी नजर पास रखे रंग बिरंगे मछली घर एक्वेरियम पर पड़ी। पानी के अंदर एक छोटी चमकीली मछली बड़े मजे से तैर रही थी। बिल्ली की बड़ी बड़ी गोलाकार आंखें मछली को देखती रह गईं। कितनी सुंदर। बिल्ली को बहुत जिज्ञासा हुई। उसने धीरे से अपना सफेद पंजा उठाया और मछली को छूने के लिए कांच पर रखा। छपाक, उसका पंजा मजेदार ढंग से फिसल गया। बिल्ली को गुस्सा आया। वो उछल उछलकर कांच पर टैप करने लगी। कभी पंजा मारती, कभी मुंह खोलकर मछली को पकड़ने का नाटक करती, पर मछली तो पानी के अंदर सुरक्षित थी। खेलते खेलते बिल्ली थक गई। वो चुपचाप मछली घर के सामने बैठ गई। उसकी आंखों में उदासी झलक रही थी। वो शायद सोच रही थी, मैं इसे क्यों नहीं पकड़ पा रही। तभी एक जादू हुआ। वो छोटी सी मछली धीरे से कांच के पास आई और प्यार से कांच को चूम लिया। बिल्ली ने ये देखा तो हैरान रह गई। उसकी आंखें फिर से चमक उठी। उदासी की जगह उसके चेहरे पर एक मीठी मुस्कान आ गई। उसने भी पलटकर कांच को प्यार से छुआ। उस पल शिकार और शिकारी नहीं, बल्कि दो अनोखे दोस्त बन गए। स्क्रीन पर एक प्यारा संदेश उभरा। दोस्ती कभी भी किसी से भी हो सकती है, यहाँ तक कि पानी और जमीन के पार भी। उद्धरण चिन्ह। अगर इस कहानी को पढ़कर आपके चेहरे पर भी मुस्कान आई, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।